Hello dear students, I welcome you all to my YouTube channel RK Study. If you are new to this channel, please subscribe the channel and don't forget to press the bell icon so that you can get the notification of the upcoming videos. Dear students, let's begin with the poem Beauty. This poem is for class 9th and this poem is written by John Edward Masefield. So let's begin. What's beauty? ब्यूटी क्या होती है? ठीक है, ये आप इमेज में देख सकते हैं। एक निग्रो, एक वुमेन है और इसके पीठ पे एक बच्चा है। तो ये बच्चा जो है हमारे लिए उतना खूबसूरत नहीं है जितना खूबसूरत इस माँ के लिए ये बच्चा है। सो ब्यूटी जो है वो लाई करती है, ब्यूटी इज़ इन द आइज ऑफ द beholder, which means beauty does not exist on its own, पर वो जो देखने वाला होता है वो क्रिएट करता है ब्यूटी। ठीक है, जॉन एडवर्ड मैसफील्ड के बारे में हम थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं। जॉन एडवर्ड मैसफील्ड born in 1878 and died in 1967 was an English poet and writer. पोइट भी रहे हैं और राइटर भी, and poet laureate. Poet laureate means an eminent poet appointed as a member of British Royal Household. British Royal Household के member भी रहे हैं ये from 1930 until his death in 1967. He is remembered as the author of the classic children's novels The Midnight Folk and The Box of Delights. 19 other novels including Captain Margaret, Multitude and Solitude and Sad Harker, and many memorable poems including The Everlasting Mercy and Sea Fever from his anthology Saltwater Ballads. तो ये poem, the poet seems to be enthralled means attracted, fascinated by the beauty of his beloved. उसकी जो beloved है उसकी खूबसूरती पे जो पोइट है वो अट्रैक्ट है, fascinated है. He compares her to all the bounties of nature. He compares her, पोइट जो है वो अपनी beloved को compare कर रहा है to all the bounties. Bounties means reward, prize of nature, but finds her the most beautiful. लेकिन एंड पे वो पाता है कि जो उसकी बिलाउड है वो बहुत ही खूबसूरत है, उससे ज़्यादा खूबसूरत कोई भी चीज़ इस दुनिया में नहीं है। तो आइए देखते हैं अब इसकी समरी क्या है। द पोइट सेज दैट ही हैज़ सीन द ब्यूटी ऑफ द राइजिंग सन। राइजिंग सन जब सूरज चढ़ रहा होता है मॉर्निंग में, एंड द ब्यूटी ऑफ द सेटिंग सन, और शाम को जब सूरज ग्रूब हो रहा होता है तो वो ब्यूटी जो है उसने देखी है। He has seen it on the plains and also on the hills where winds blow. उसने उसकी खूबसूरती जो है वो देखी है प्लेन्स में, where winds blow, जहाँ पे आंधी जो है, कूल ब्रीज जो है वो बहती है. These sights appear to him to be very beautiful and impressive. ये नज़ारे जो हैं उसे काफ़ी खूबसूरत और दिल को छूने वाले, मुतासर करने वाले लगते हैं. They appear to be as full of beauty and melody as the slow old tunes of Spain. Slow old tunes of Spain. तो slow old tunes of Spain means the music of Spain. और म्यूज़िक, स्पेन के म्यूज़िक की काफ़ी हिस्ट्री रही है. डेवलपमेंट ऑफ वेस्टर्न म्यूज़िक, वेस्टर्न म्यूज़िक के जो डेवलपमेंट है उसमें काफ़ी पार्ट प्ले किया है स्पेन ने. The poet says that he has seen the beautiful daffodils. Daffodils एक फूल है. Blossoming in the month of April, जो अप्रैल के मंथ में खिलते हैं, शगुफे मारते हैं. He has seen the lovely grasses that spring up with the coming of this month. He has also enjoyed the soft warm showers of the April rain. फिर आगे है, देन द पोइट मेंशंस सम अदर थिंग्स ऑफ
ब्यूटी दैट ही हैज़ सीन और हर्ड, कुछ और चीज़ें भी मेंशन करता है पोइट जो देखी हैं उन्होंने और सुनी है। ही सेज दैट ही हैज़ हर्ड द सॉन्ग ऑफ द ब्लूजम्स, जब वो फूल जो है खिलते हैं। ही हैज़ हर्ड द ओल्ड सॉन्ग ऑफ द सी, सॉन्ग ऑफ द सी यानी कि साउंड ऑफ द वेव्स, जो समुद्री लहरें हैं उनकी आवाज़ भी उसने सुनी है। ही हैज़ सीन स्ट्रेंज लैंड्स वाइल स्टैंडिंग अंडर द आर्च्ड वाइट सेल्स ऑफ शिप्स, बट ही सेज दैट द लवलीस्ट थिंग, काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन्स है ये, ही सेज दैट द लवलीस्ट थिंग गॉड हैज़ एवर शोन हिम इज़ हिज बिलाउड्स वॉइस, उसकी बिलाउड की वॉइस है, सबसे प्यारी और सबसे खूबसूरत जो है जो आवाज़ है वो उसकी बिलाउड की आवाज़ है। हर हेयर, उसके बाल, हर आइज़, उसकी आंखें, एंड द डियर रेड कर्व ऑफ हर लिप्स, और उसके लिप्स की जो कर्व है लाल, काफ़ी खूबसूरत है। तो ये पोइट ने ब्यूटी जो है अपनी बयान की है अपनी पोएम में, ठीक है, जो वो ब्यूटी जो है अपनी बिलाउड में देखता है, ठीक है। तो अब है टेक्स्ट ऑफ द पोएम। I have seen dawn and sunset. I have seen dawn and sunset on moors. Moors means plains and windy hills, coming in solemn beauty like slow old tunes of Spain. I have seen the lady April bringing the daffodils, bringing the springing grass and the soft warm April rain. तो आप देख सकते हैं इस पे इमेज में ये डैफोडिल्स हैं और ये हैं सनसेट और विंडी व्यू, ठीक है। तो इसकी एक्सप्लेनेशन है कि पोइट कहता है कि मैंने डॉन देखा है, डॉन जब रोशनी शुरू होनी होती है, ठीक है, मॉर्निंग में, एंड सनसेट जब सूरज ग्रूब हो रहा होता है, ऑन मूर्स कहाँ देखी है मैंने, प्लेन्स में देखी है और विंडी हिल्स में देखी है। कमिंग इन सोलमन ब्यूटी लाइक स्लो ओल्ड ट्यून्स ऑफ स्पेन, these sites have a Solomon beauty. These sites have Solomon means dignified beauty, like slow old tunes of Spain. तो यहाँ पे इसने सिमिली यूज किया है, like slow old tunes of Spain. तो जो स्पेन का म्यूजिक काफ़ी मशहूर म्यूजिक रहा है, ठीक है, काफ़ी इसकी हिस्ट्री रही है, ठीक है। और आई हैव सीन द लेडी अप्रैल ब्रिंगिंग द डैफोडिल्स, यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन है, लेडी अप्रैल ब्रिंगिंग द डैफोडिल्स, ठीक है। पर्सोनिफिकेशन होता है एट्रीब्यूशन ऑफ पर्सनल नेचर और ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स टू समथिंग नॉन ह्यूमन, ठीक है, नॉन ह्यूमन को ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स देना, ठीक है। ब्रिंगिंग द स्प्रिंगिंग ग्रास एंड द सॉफ्ट वार्म अप्रैल रेन, यानी कि एंड द पोइट हैज एंजॉयड द सॉफ्ट शोर ऑफ वार्म अप्रैल रेन। द पोइट सेज दैट ही हैज वॉच्ड ऑल दीज थिंग्स ऑफ ब्यूटी, ये सारी चीज़ें, डॉन भी देखा है, सनसेट भी देखा है, किसमें, मूर्स एंड विंडी हिल्स में, फिर ग्रैंड जो है ब्यूटी देखी है लाइक स्लो ओल्ड ट्यून्स ऑफ स्पेन, फिर डैफोडिल्स देखे हैं, स्प्रिंगिंग ग्रास ऑफ एंड द सॉफ्ट वार्म अप्रैल रेन भी देखी है। तो ये सारी, तो नेक्स्ट है आई हैव हर्ड द सॉन्ग ऑफ द ब्लूजम्स, आई हैव हर्ड द सॉन्ग ऑफ द ब्लूजम्स, ब्लूजम जब फूल जो हैं खिलते हैं उनकी आवाज़ भी मैंने सुनी है। एंड द ओल्ड चैंट ऑफ द सी, ओल्ड चैंट ऑफ द सी मीन्स चैंट यहाँ पे म्यूजिक या साउंड ऑफ द वेव्स, मैंने इसकी
समुंदर की जो लहरों की आवाज़ है वो भी सुनी है मैंने। एंड सीन स्ट्रेंज लैंड्स फ्रॉम अंडर द आर्च्ड वाइट सेल्स ऑफ द शिप्स। ये देख सकते हैं आप इस इमेज में फ्लावर्स जो है ब्लूजम कर रहे हैं, ठीक है। The poet says that he has often heard the song of the blossoms. He has heard the old song of sea waves. Old song of the sea waves. While on the sea, he has often stood under the arched white sails of the ships. ठीक है, तो वहां से क्या करता है वो स्ट्रेंज लैंड्स भी देखता है। तो आगे है लाइन्स, बट काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन्स हैं ये। बट द लवलीस्ट थिंग्स ऑफ ब्यूटी गॉड हैज़ एवर शोड टू मी आर हर वॉइस एंड हर हेयर एंड आइज एंड द डियर रेड कर्व ऑफ हर लिप्स। तो ये आप इस पिक्स इमेज में देख सकते हैं कि ये जो है डियर रेड कर्व हैं उसकी बिलाउड के, ठीक है। तो ऑल दीज वर द वेरियस थिंग्स ऑफ ब्यूटी, ये तमाम जो हैं काफ़ी खूबसूरत चीज़ें हैं, लेकिन बट ही सेज दैट द लवलीस्ट थिंग ऑफ ब्यूटी दैट गॉड हैज़ एवर शोन टू हिम इज हिज बिलाउड, उसकी बिलाउड है। इन सब खूबसूरत चीज़ों से बढ़ के उसकी बिलाउड जो है वो खूबसूरत है। इट इज़ हर वॉइस, हर हेयर एंड हर आइज एंड द डियर रेड कर्व ऑफ हर लिप्स। द पोइट मीन्स टू से दैट गॉड हैज़ क्रिएटेड मैनी ब्यूटीफुल थिंग्स। अब गॉड जो है, पोइट कहता है कि गॉड ने बहुत सारी खूबसूरत चीज़ें बनाई हैं, बट ही हैज़ नॉट क्रिएटेड एनीथिंग एज सो ब्यूटीफुल एज हिज बिलाउड। लेकिन गॉड ने उसके लिए इतनी खूबसूरत चीज़ नहीं बनाई है जितनी खूबसूरत उसकी बिलाउड है, ठीक है। ही सेज दैट शी इज़ गॉड्स मोस्ट ब्यूटीफुल क्रिएशन। वो कहता है, ही सेज दैट शी इज़ गॉड्स मोस्ट ब्यूटीफुल क्रिएशन इन द वर्ल्ड, कि गॉड की सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल क्रिएशन जो है, खूबसूरत जो क्रिएशन है वो उसकी बिलाउड है।